फिर ये क्या हो रहा है? ये देखो, और वो कितनी देर ये के देखो अंदर पीने के पानी की टंकी में कूद रहे हैं बंदर, और यही नीचे घर वाले पी लेंगे पानी। ये पीने की नहीं होगी, ये पीने की तो ढकी मिलती है, ढकी ये वाली होगी पीने की। और फिर कितनी देर तक अंदर चले जाते हैं यार ये, वो देखो वो कितनी डुबकी लगाएगा अरे अंदर। वो देखो अंदर और ही वो है अभी थ्योरी, तक। वो थ्योरी, अरे बाप रे, कितनी देर बाद निकला है। और वो तो अभी अंदर ही है। देखो वो अंदर ही है अभी। ओ ये आया थ्योरी का है, है। ये आया निकल के। खतरों के खिलाड़ी है ये तो यार। पूरा लोड करो इसको। हाँ चलने दो इसको, चलने बाहर तब मजेदार आएंगे कब। वीडियो बना रहे क्या? हाँ। शांति रहेगी। ओए भैंस जो नहा रहे हैं। अरे वाह, ओए भैंस उसने चूके हुए।